तो जैसे हमने प्रॉमिस किया था कि टुमकुर मैसूर टुमकुर और मैसूर के बाद हमारी चुनावी यात्रा चित्रदुर्गा में पहुंची है। कल हम दावणगिरी में होंगे, लेकिन आज चित्रदुर्गा में हम ये पता करने आए हैं कि चित्रदुर्गा में कौन सी पार्टी का अच्छा माहौल है। तो हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं और ये फेमस चित्रदुर्गा का डीसी सर्कल है जिसके बारे में मैं बात करने के लिए आया हूँ। सर क्या नाम हो सर आपका? तिप्पे रुद्रप्पा। कौन सा पार्टी इधर अच्छा करेगा आपको लगता है? बीजेपी। बीजेपी बीजेपी मोदी फैक्टर इज देयर? मोदी फैक्टर इज देयर वड़लकेरे। डॉक्टर जयसिंह। डॉक्टर जयसिंह। मोदी फैक्टर भी है, डॉक्टर जयसिंह। 20 ईयर से यहाँ पे बीजेपी एमएलए नो? 20 ईयर्स इन द बीजेपी एंड ही विल रिपीट आल्सो अगेन अगेन बीजेपी 10 ईयर बीजेपी। क्या नाम है सर? शिवकुमार। शिवकुमार सर, विच पार्टी डू यू थिंक विल विन चित्रदुर्गा? ಯಾವ ಕನ್ನಡ ಇದರಲ್ಲ ಅಲ್ಲಲ್ಲ ಯಾವ ಪಾರ್ಟಿ ಇದ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಡಿಪೆಂಡ್ ಮಾಡಿ ನಾವು ವೋಟ್ ಹಾಕ್ತೀವಿ. ಯಾವ ಪಾರ್ಟಿ ಅಂತ ನೋಡಲ್ಲ. ಪಾರ್ಟಿ ಮ್ಯಾಟರ್ಸ್, ಪಾರ್ಟಿ ಮ್ಯಾಟರ್ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ. ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ನೋಡಿ, ವ್ಯಕ್ತಿ ನೋಡಿಬಿಟ್ಟು ವೋಟ್ ಹಾಕ್ತೀವಿ. ಪಕ್ಷ ಇಲ್ಲಿ ಮ್ಯಾಟರ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಇನ್ಕೆ ಕಹನೆಗೆ ಮತಲ ಪಕ್ಷ ಸೇ ಕೋಯಿ ಫರ್ಕ್ ನೀ ಪಡ್ತಾ, ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಪರ್ಸನ್ ಜೋ ಜರೂರಿ ಹೇ, ವ್ಯಕ್ತಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಹೇ. ಮೋದಿ ಕೆ ಬಾರೆ ಮೇ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಲೋಗ್ ಕೈಸಾ ದೇಖ್ತೆ? ಒಳ್ಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಇದೆ. बढ़िया लीडर, गुड लीडर, गुड लीडर. सर व्हाट्स योर नेम सर? चंद्रशेखर. चंद्रशेखर सर, विच पार्टी कैन फॉर्म द गवर्नमेंट ओवर हियर? इन बीजेपी. बीजेपी बीजेपी श्योर. बट लॉट ऑफ पीपल आर सेइंग दैट बीजेपी विल ओनली गेट 1995 सीट्स. ओह 125 125 बीजेपी विल बीजेपी. हाउ कन्नड़िगा पीपल सी अबाउट नरेंद्र मोदी? ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಎಲ್ಲ ರೈತರಿಂದ ಹಿಡಿದ್ಬಾರ್ದು ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರು, ಎನಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮ್ಯಾನ್ಗಳು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಅನುಕೂಲ ಆಗಿದೆ. ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರ್ ಮೇ ಬಿ ಅವನೇ ಕಿಸಾನ್ ಸಮ್ಮಾನ್ ನಿಧಿ, ಕಿಸಾನ್ ಸಮ್ಮಾನ್ ನಿಧಿ ನಿಧಿ ಯೋಜನಾ, ಜಲ್ ಜೀವನ್ ವಿಕಾಸ್, ಜಲ್ ಜೀವನ್ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ ದಿಯಾ ಯಹಾಂ ಪೆ ಲೋಗೋಕೋ ಕಿಸಾನ್ ಸಮ್ಮಾನ್ ನಿಧಿ, ಭಾರತ್ ಸ್ವಚ್ಛ ಭಾರತ್ ಎಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಇಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಸ್ವಚ್ಛ ಭಾರತ್. ಓಕೆ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ವರ್ಸಸ್ ಮೇ ಕೋಯ್ ದಿಕ್ಕತ್ ನೀ, ಥೋಡಾ ಥೋಡಾ ಕನ್ನಡ ಭೀ ಬಾತ್ ಕರೆಂಗೆ, ಥೋಡಾ ಥೋಡಾ ಮೇ ಭೀ ತೋ ಕನ್ನಡ ಸೀಖ್ನೆ ಸೀಖೂಂಗಾ ನಾ, ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಕನ್ನಡ ಬರ್ತೆ ಬರ್ತೆ. ನಮ್ಮದು ಚಿತ್ರದುರ್ಗ ಜಿಲ್ಲೆ ಹೊಳಲ್ಕೆರೆ ತಾಲೂಕು. ಹೊಳಲ್ಕೆರೆ ತಾಲೂಕಲ್ಲಿ ಈಗ ಎರಡು ಟೈಮು ಬಿಜೆಪಿ ಗೆದ್ದಿದೆ, ಬಿಜೆಪಿ ಗೆದ್ದಿದೆ. ಈಗ ಮತ್ತೆ ಪಕ್ಷೇತರ ಅಭ್ಯರ್ಥಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು ಡಾಕ್ಟರ್ ಜಯಸಿಂಹ ಅಂತ ಒಟ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರನ್ನ ಬಿಜೆಪಿಯಲ್ಲಿ ಟಿಕೆಟ್ ಕೊಟ್ಟರೆ ಅವರು ಪಕ್ಕ ಬಿಜೆಪಿಯಲ್ಲಿ ಗೆಲ್ತಾರೆ. अगर डॉक्टर सिम्बा को ये मिलता है तो पक्का बीजेपी यहाँ से जीतेगी, ऐसी बात करें. मीसलु क्षेत्र इधे. ओके. ಒಂದ ಸರಿ ಗೆದ್ರರು, ಎರಡನೇ ಸರಿ ನಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಯಾರು ಗೆದ್ದಿಲ್ಲ ಇದುವರೆಗೂ. ಈ ಸರಿನೂ ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟರೆ, ಸ್ಥಳೀಯರಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಕೊಟ್ಟರೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜಯಸಿಂಹ ಅವರು ಗೆಲ್ತಾರೆ. ಡಾಕ್ಟರ್ तो डॉक्टर जयसिम्बा को अगर टिकट यहाँ से मिल जाता है, वैसे बीजेपी ने अभी तक कैंडिडेट्स के बारे में नहीं अनाउंस किया, लेकिन उसके चांसेस हैं जो सर बता रहे हैं, तो फिर वहाँ पे बीजेपी का सॉलिड यहाँ पे चित्रदुर्गा में चांस है. और इनके अनुसार बीजेपी 120-125 जीत सकती है. वैसे हमारे हिसाब से भी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनने की संभावना जो है वो बीजेपी की है. सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बीजेपी इज बीजेपी. सर क्या नाम है सर आपका? सर नाम सर जयपा. सर जयपा पी एस अंत. जयपा सर, which party you will vote for? JDS. JDS. JDS why sir? JDS. Kumar Swami. Kumar Swami. If but JDS is winning only 30-35 seats, how come they will form the 120 see so he is also challenging about 120. You are also challenging about 120. One Congress fellow before meet with us he was also challenging for 120. How many seats are in Karnataka sir? Now nambante agirthakanta swanta baladalli now JDS sarkaravanna ratna madu namma pancharatna karyakramagalu ella karyakramagalu asullitavagi nadeyutiddave. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ನಾವು ಸ್ವಂತ ಬಲದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಸರ್ಕಾರ ರಚನೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಮನೋಭಾವನೆಯನ್ನು ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಸರ್. ಓಕೆ, ತೊ ಹಮಾರೆ ಸಾಥ್ ಜೆ ಡಿ ಎಸ್ ಕೆ ಭೀ ಮಿಲ್ ಗಏ ಹೇ. ಜೆ ಡಿ ಎಸ್ ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ ಬಾತ್ ಕರ್ನೇ, ಏಕ್ ಔರ್ ಶಖ್ಸ್ ಹಮಾರೆ ಸಾಥ್ ಜುಡ್ ಗಏ ಹೇ. ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷ. ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷ. ಪಿ ಎಸ್ ಸಿ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್. ವಾಟ್ಸ್ ಯುವರ್ ನೇಮ್ ಸರ್? ಉಮೇಶ್. ವಿ ಎಸ್ ಸರ್. ಕೌನ್ ಸಾ ಪಾರ್ಟಿ ಚಿತ್ರದುರ್ಗಾ ಔರ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಆಪ್ಕೋ ಲಗ್ ರಹಾ ಹೇ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಹೇ? ಪಹಲೆ ಬಿಜೆಪಿ. ಕ್ಯೂಂ ಬಿಜೆಪಿ ಹೇ ಸರ್? ವೋ ಮೋದಿ ಅಚ್ಚಾ ಕಾಮ್ ಕರ್ ದಿ ಇದರ್. ಮೋದಿ ಮೋದಿ स्टेट इलेक्शन में भी मोदी के नाम पे मोदी है. येडियुरप्पा सन विजेंद्र रिटायर्ड है, वो अच्छा कर दिए काम, वो बहुत अच्छा कर दिए काम. तो अभी ये बताइए सर, कितना सीट बीजेपी को यहाँ पे आ जाता कर्नाटक में?
कर्नाटक में 120 हाथों होते हैं। 120 हाथ, 120 हाथ। चित्रदुर्ग और दावणगिरी तो स्टार्ट है, वो बीजेपी का एरिया। मैसूर और टुमकुर साइड कम था, कम था उधर। साउथ कर्नाटक में बीजेपी क्यों अच्छा नहीं कर पा रहा है? साउथ कर्नाटक में अच्छा है, वो बीजेपी अच्छा है। इधर से वो भद्रा, जब भद्रा वो जल नीति, इधर से भद्रा अच्छा है। तो अच्छा है। तो अभी देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम लोगों ने चित्रदुर्ग में ज़्यादा लोगों से बातचीत करना शुरू किया, बीजेपी के बारे में चित्रदुर्ग में माहौल बनना शुरू किया। एक दो जेडीएस और कुछ लोग कांग्रेस के भी मिले थे, पर ज़्यादा लोग चित्रदुर्ग में बीजेपी के बारे में बात कर रहे हैं। क्यों? बीजेपी नरेंद्र मोदी फैक्टर इदिया, राइट? इधर सो करना, नरेंद्र मोदी के नाम पे वोट जो है वो पड़ रहा है। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि पूरे कर्नाटक में नरेंद्र मोदी फैक्टर है। मैं जहाँ जा रहा हूँ वहाँ पे नरेंद्र मोदी के बारे में लोग बात कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है। थैंक यू सर। हमारे साथ कुछ और लोग जुड़ गए हैं, लेकिन यहाँ पे हिंदी और कन्नड़ का थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम है। तो हमारे साथ हमारे एक भाई जुड़ गए हैं, वो ट्रांसलेट भी कर देंगे हमारे साथ, सो दैट विल बी बेनिफिट। कौन सा पार्टी का चित्रदुर्ग में ज़्यादा चांस है सर? थोड़ा सा चित्रदुर्ग ಇಲ್ಲಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಆಕಾಂಕ್ಷಿ ಇದ್ದಾರೆ, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪ್ರಬಲ ಚಾನ್ಸ್, ಬಿಜೆಪಿ ಕೂಡ ಪ್ರಬಲ ಆಕಾಂಕ್ಷಿ ಇದ್ದಾರೆ. ಈ ಸಾರಿ ನೋಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಚಿತ್ರದುರ್ಗದಲ್ಲಿ ಬಿಜೆಪಿ ಪಕ್ಷ ಬರೋದು ಡೌಟ್ ಇದೆ ಅನ್ನ ಡೌಟ್ ಚಿತ್ರದುರ್ಗ ಕಾನ್ಸಿಸಿ ಮಾತ್ರ ಡೌಟ್ ಇದೆ ಅಂತ. ಆಲ್ ಓವರ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಕಿಸ್ಕಾ ಚಾನ್ಸ್? ಕರ್ನಾಟಕ ಕೂಡ ಯಾವ ಸರ್ಕಾರ ಯಾವ ಪಕ್ಷನೂ ಸ್ಪಷ್ಟ ಬಹುಮತ ಬರಲ್ಲ. ಸ್ಪಷ್ಟ ಬಹುಮತ ಇನ್ಕೆ ಕಹನೆ ಕೆ ಬಾದ ಕಿಸಿ ಕೋ ನಹೀ ಆ ರಹಾ ಹೈ. ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ಆಪ್ ಹಮ್ಕೋ ಲಗ್ ರಹಾ ಹೈ ಠೀಕ್ ಠಾಕ್ ಬೋಲ್. ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ಬಿಜೆಪಿ ನಹೀ, जेडीएस नहीं, कांग्रेस नहीं, सम्मिश्र सरकार आता, सम्मिश्र अलायंस का सरकार आता है. ये थोड़ा थोड़ा जो करना समझा मैं कि अलायंस का सरकार आएगा, सम्मिश्रण सरकार आएगा, सब मिश्रण इनके कहने का मतलब है, प्योर हिंदी में जिसको कहते हैं. और ये कहने का मतलब है बीजेपी, कांग्रेस और जेडीएस किसी को मेजॉरिटी नहीं आ रहा है. ठीक है, हमारे साथ कुछ और हैं सर, आप बात करेंगे? हेली सर, आप भी बात नहीं करेंगे? आप बात करेंगे सर? एक मिनट, ಚಿತ್ರದುರ್ಗ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಪಕ್ಷ ಬರುತ್ತೆ, ಯಾರು ಬರ್ತಾರಂತ ಹೇಳೋಕ್ಕಾಗೋದಿಲ್ಲ. ಜನ ನಿರ್ಧಾರ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಮತದಾರರು ನಿರ್ಧಾರ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಒಟ್ಟಿಗೆ ಹೊಸ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಅಂತ ಆಯ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮತದಾತ ನಿರ್ಣಯ ಲೇಂಗೆ ಕಿ ಕೌನ್ ಸಾ ಪಾರ್ಟಿ ನ್ಯೂ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ ಕಿ ನ್ಯೂ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಕೌನ್ ಆಯೇಗಾ ಉಸ್ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ ಮತದಾತ ನಿರ್ಣಯ ಲೇಂಗೆ. ಲೇಕಿನ್ ಬಿಜೆಪಿ ಆರ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮೇ ಫೈಟ್ ಹೈ, ಜೆಡಿಎಸ್ ಕಾ ಫೈಟ್ ನಹೀ ಹೈ ಕ್ಯಾ ಯಹಾಂ ಪೆ? ಜೆಡಿಎಸ್ ನಹೀ ಕ್ಯಾ ಚಿತ್ರದುರ್ಗ ಮೇ? बीजेपी कांग्रेस के फाइट ओके, बीजेपी और कांग्रेस में फाइट है, लेकिन यहाँ पे जेडीएस जो है उतना नजर नहीं आया जितना हमको मैसूर में, मांड्या में या टुमकुर में नजर आ रहा था. अब चित्रदुर्ग में जेडीएस का उतना इफेक्ट नहीं है. कांग्रेस जीत सकते हैं? कांग्रेस गलत, कांग्रेस के भी जीतने के चांस है. हिंदी बात करेंगे, कन्नड़ बात करेंगे? आइए आइए सर. कौन सी पार्टी जीतेगी? हिंदी नहीं, नो प्रॉब्लम. बरल सर, ऐते जिद्दाजिद्दू एल ऐते हेलकर याद बरत अंत. सद इदे कांग्रेस बीजेपी, कांग्रेस बीजेपी का फाइट है, उसमें से कोई भी जीत सकता है. कांग्रेस सभी यही बोल रहे हैं, कुछ कुछ मतदाता भी जो है ना अभी नहीं बता रहे कि कौन सी पार्टी को वोट करेंगे. ये जेडीएस नहीं, कांग्रेस बीजेपी फुल फाइट, जेडीएस एल्ला. चित्रदुर्गा में सर कौन सी पार्टी जीत सकती है? विच पार्टी कैन विन चित्रदुर्गा इलेक्शन? एल्ला मिक्स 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 फुल फाइट को जेडीएस, फुल फाइट कांग्रेस बीजेपी, कांग्रेस बीजेपी, जेडीएस एल्ला, जेडीएस नहीं, जेडीएस नहीं. हसन मांड्या मैसूर में जेडीएस था, इधर से जेडीएस साफ, जेडीएस खत्म हो गया, बीजेपी कांग्रेस का फाइट. बीजेपी एमएलए अभी है ना, आपको क्या लगता है बीजेपी रिपीट करता है? हाँ, बीजेपी रिपीट, बीजेपी रिपीट करेगा? हाँ, करे. कितना सीट जीत सकता बीजेपी? हाँ, है नो प्रॉब्लम. बीजेपी एस्टो सीट? बीजेपी 80 मिनिमम. कांग्रेस? कांग्रेस 90, कांग्रेस भी 80 90. अच्छा, कांग्रेस 90, बीजेपी 80, हंग असेंबली मतलब हंग असेंबली. जेडीएस? जेडीएस 30, जेडीएस 30. ओके, बीजेपी 80, कांग्रेस 90, जेडीएस 30. सो एसटीपी, एसटीपी, हां एसटीपी 3 3
मूरू समझ गया मैं, मूरू समझ गया सब। फुल एनालिसिस भाई सर, फुल एग्जिट पोल भाई सर, ओनली दैट बीजेपी 80 कांग्रेस 90 30 जेडीएस एसटीपी 3 सीट, फुल एनालिसिस डन भाई न्यू इलेक्शन सेफोलॉजिस्ट फ्रॉम कर्नाटका, थैंक यू सर। सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक करने के लिए हम निकले थे, फिर सोचा कि चित्रदुर्गा फोर्ट चला जाए, और चित्रदुर्गा फोर्ट के पास जो कि ऐतिहासिक स्थल है वहाँ पे कुछ लोग हमें मिले, तो सोचा चलो चित्रदुर्गा में चुनावी चर्चा भी हो जाए। और चुनावी चर्चा में हमारे साथ शामिल होने के लिए सर, क्या नाम हुआ आपका? सर नारायण है हमारा नाम। कौन से पार्टी के बीच में कर्नाटका में फाइट, चित्रदुर्गा में फाइट, क्या चल रहा है इलेक्शन का? सर कर्नाटका पे कैसा चल रहा है, तो कांग्रेस और बीजेपी का नेक टू नेक फाइट है, तो कर्नाटक का लोग तो ज़रूर एक पार्टी लेने के लिए थोड़ा गड़बड़ है। अभी तो जेडीएस का सपोर्ट भी ज़रूर करना पड़ता, अभी कांग्रेस का नियरली 90-95 आ गया, तो बीजेपी का नेक टू नेक 100-102 or 103 आ सकता, वो टाइम पे तो जेडीएस का सपोर्ट भी लेना पड़ता है। जेडीएस 30-35 आ रहा है उसका, तो पार्टी कुछ भी आया तो कोई भी पार्टी आ गया तो जेडीएस का सपोर्ट करना पड़ता है। इसीलिए तो पहले का कर्नाटक का चीफ मिनिस्टर कुमार स्वामी था, वो अभी तो बोलता है हमें तो किंग मेकर है, किंग मेकर है वो, ऐसे कभी भी तो इलेक्शन का बारे पे प्रसार करने के लिए जाने के लिए टाइम पे वो ही बोलता है, तो कर्नाटक पे हमारा जेडीएस का ज़रूर हेल्प करना पड़ता है, ऐसे ही बोल रहा है। नहीं, वो तो सही बात है। कुमार स्वामी के सीएम बनने का चांस है, क्योंकि मांड्या में, हसन में, मैसूर रीजन में फुल सपोर्ट जेडीएस का, ठीक है चित्रदुर्गा में नहीं है, लेकिन 30-35 आया तो, बीजेपी 100 आया तो, कांग्रेस 90 आया तो सपोर्ट तो चाहिए 100%। तो कर्नाटक का लोग हंग असेंबली देने के लिए एक्सपर्ट है क्या? नहीं तो कैसा होता है सर, अभी तो रूलिंग किया 5 साल बीजेपी का, तो ज़रूर बहुत इम्प्रेसिव काम तो नहीं करिया, और तो क्या हो गया बेसिकली वोट हासन, मंड्या और मैसूर, वो जगह पे क्या है वो तो बेस वोट है, तो जेडीएस का बेस वोट है। अभी पहले का प्राइम मिनिस्टर भी था ना एचडी देवेगौड़ा जी, अभी तो उसको 92 इयर्स हो गया, उसका तो एक बहुत हमारा बेटा के लिए तो चीफ मिनिस्टर करना के लिए तो बहुत ये है, अंग्री है, रेस्पेक्ट है, इसलिए वो जगह के लिए पूरा जेडीएस का सपोर्ट है। अभी तो चित्रदुर्गा पे क्या हो गया, चित्रदुर्गा पे अभी कांग्रेस का टिकट अनाउंस हो गया, केसी वीरेंद्र पप्पी लास्ट टाइम वो खड़ा था और बहुत फाइट भी दे दिया था, अभी बीजेपी का टिकट तो नहीं अनाउंस हो गया, तो बीजेपी का टिकट हाली रनिंग एमएलए के लिए तो देना पड़ता, वो वेरी एक्सपीरियंस एमएलए है, 30 साल से इधर एमएलए हो गया वो, अभी भी उसका ही तो टिकट दे रहा है तो चांस है। अभी तो चित्रदुर्गा पे नेक टू नेक फाइट है कांग्रेस और बीजेपी, अगर बीजेपी के लिए फाइट हो रहा है, जो कि हम कह रहे हैं कि इतना इजी चित्रदुर्गा केक वॉक इस बार बीजेपी के लिए नहीं है, तो अगर नेक टू नेक फाइट है तो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है चुनाव। नारायण सर कुछ और सवाल, अगर मोदी के बारे में सोचे तो कर्नाटका पीपल मोदी के बारे में कैसा सोचता है? सर कर्नाटका पे कम से कम नियरली 35-36 डिस्ट्रिक्स है, उस पर तो नियरली 25-30 डिस्ट्रिक्ट के लिए मोदी का हवा बहुत है, तो बीजेपी का मेन ब्रांड वही है, मोदी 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 के नाम पे यहाँ पे स्टेट इलेक्शन 100% मोदी का नाम से तो इलेक्शन चल रहा है। तो पहले बीजेपी का सीनियर मोस्ट लीडर था येडियुरप्पा जी, वो अभी रिटायरमेंट ले गया, तो येडियुरप्पा जी तो चुनाव के लिए तो प्रचार के लिए आ गया, तो वही तो मोदी का साथ पे चल रहा है, मोदी क्या क्या काम दे दिया, क्या क्या लोग के लिए तो दे दिया, वही प्रचार चल रहा है। इट इज़ ऑल्सो बीजेपी का फायर ब्रांड एंड ब्रांड एम्बेसिडर इज ऑल्सो मोदी। राहुल गांधी के बारे में कैसा सोचते? राहुल गांधी ने बोला इंडिया में डेमोक्रेसी नहीं है, सही बात है क्या? नहीं तो राहुल गांधी पे बताने के लिए वो तो प्योर मैच्योरिटी नहीं है अभी तक, उसको तो मैच्योरिटी आना पड़ता, अभी जरूर तो पढ़ना पड़ता। कब आएगा सर? 52 इयर्स हो गया सर, कि इंडिया के लोग भी वेट कर रहा है ना कि राहुल गांधी कब मैच्योरिटी आता। इट इज डाउट, इट इज ऑल्सो 100% डाउट। नारायण सर इज सो फनी, लेकिन अच्छा लगा बात करके कि मैच्योरिटी सर है। तो ये कर्नाटक के बारे में जो इन्होंने चित्रदुर्गा का पिक्चर दिया, बहुत अच्छा पिक्चर दिया, हम कुछ और लोग से बात करेंगे। चित्रदुर्गा में जीतेगा कौन सा पार्टी को ये वोट करेंगे बस? चित्रदुर्गदल्ली यार गेल्तारे गोत्तागुत्तल्ल अर्थ बीजेपी बीजेपी वाई बीजेपी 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 याक बीजेपी ये जो टिप्पर मोदी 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 के नाम पे बीजेपी वोट करेंगे। चित्रदुर्गा में काम हुआ है? वर्क वर्क हो गया है, कुछ रोड देख
सीसी रोड पूरा सीसी रोड हो गया, सीसी रोड हो गया, ये सारा काम हो गया। काम अच्छा करता है मोदी, मोदी काम अच्छा करता है। लेकिन ये तो स्टेट इलेक्शन है ना, स्टेट इलेक्शन में भी मोदी के नाम पे वोट पड़ेगा। राज्यदल्लू मोदी वोट मेल नडीतता अंत ಕೇಳ್ತಿದ್ದಾರೆ। राज्य में वोट मोदी नडीतते, मोदी हेसरु इदे, ಬಹಳ ಹೆಸರು ಇದೆ, ಯಾ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅನ್ನು ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಮೋದಿ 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 ಕ್ಯಾ ಮೋದಿ ಸರ್ ನೇ ಬತಾಯ ಕಿ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕಾ ಮೆಚುರಿಟಿ ಥೋಡಾ ಸಾ ಡೌಟ್ ಹೈ, ವಹಿ ಡೌಟ್ ಚಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಕ್ಯಾ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಹೈ ಛೌ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಟಿಪಿಕಲ್ ಕನ್ನಡಿಗ ಹೈ ತು ಏ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಕೆ ಬಾರೆ ಮೇ ಲೇಕಿನ್ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಭಾರತ್ ಜೋಡೋ ಯಾತ್ರಾ ಕಿಯಾ ನಾ तो भारत पहले से टूटा था क्या, पूछिए तो सर। भारत मदलु ओडदोगित्तेनो राहुल गांधी भारत जोड़ो अंत कार्यक्रम माडिरल्ल याके अंत केळ्तिद्दारे। भारत जोड़ो तोड़ा था क्या, भारत ओडदोगित्ता ओडदोगिद्दिल्ल ओडदोगिद्दिल्ल नहीं नहीं ना लोग का कहना है ये सारा बात नहीं करने का है, प्यार मोहब्बत से रहने का है। राहुल गांधी जी को भी थोड़ा सा आगे देखेंगे, थोड़ा सा और 60 साल के हुए तो थोड़ा सा मैच्योर होंगे, सर के बारे में ऐसा कहने का है। हमारे साथ एक और भाई साहब है, अरे बोले ना क्या क्या दिक्कत क्या, तो अभी कुछ तो हिंदी आता ना, हिंदी आता है हाँ, तो बोलो ना कुछ क्या क्या ना क्या कुछ भी क्या है अंधेरम दुनिया में क्या बोलने का है, अंधेरम तो अंधेरम बहुत हो रहा है, गई बहुत हो रहा है, क्या क्या सब महंगा है, महंगाई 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 महंगा बड़ा वाला मोदी साहब महंगा किया, मोह गया। अच्छा वो तो गैस 600 रुपए गैस मिल रहा था, अब 1160 रुपए हो गया। तो 1990 में तो गैस 100 रुपए केजी मिलता था, अब क्यों मिलता है, महंगा कर दिया सभी, चावल महंगा किया चावल। तो अगर सबका सैलरी बढ़ेगा तो महंगाई भी तो बढ़ेगा। हाँ क्या सैलरी क्या बढ़ रहा है, वो सैलरी काम तो मालूम नहीं हमें, तो काम में नहीं ना। अच्छा काम में नहीं, नहीं। अच्छा हमें तो सर महंगाई से बहुत परेशान है, सर का कहना है कि बहुत परेशान है, इतना महंगा नहीं करना, इतना महंगाई नहीं करना। अच्छा गरीब लोग को गैस दिलाया फ्री, गैस दिलाया, अब चमड़ा छिल रहा गरीब लोग का चमड़ा, नहीं तो क्या गैस होता, रेट कर दे क्या कर दे, सिलेंडर गैस सिलेंडर का रेट ज्यादा, हाँ सिलेंडर गैस सिलेंडर का रेट बहुत ज्यादा है, इनके लिए बोले कि इसके लिए बीजेपी को वोट ना को। नहीं नहीं हमें डालता नहीं, हमें हाथ उठा बोलते हैं, मोदी को नहीं डालते। किसको, कांग्रेस को डालते, कांग्रेस डालते, डालते हैं पहले से, कांग्रेस से हमें, पहले से आप कांग्रेस, उन्हें मार इंदिरा गांधी के टाइम से कांग्रेस। अरे इंदिरा गांधी भूखे मरे जी, सब मक्की लाल जारी मंगा के पाले हमको। अच्छा। वो इंदिरा गांधी लाल जारी, अमेरिका से लाल जारी मंगा के पाले हमना। अच्छा। गरीब लोग बहुत मंगे, एक समय नारा लगा था चिकमंगलूर में, ये तो चित्रदुर्ग है, कर्नाटक बहुत फेमस जगह है। एक समय इंदिरा गांधी जब सभी जगह से हार गई थी तो इधर पे नारा लगा था, एक शेरनी सब लंगूर चिकमंगलूर करके। लेकिन यहाँ पे ये जो है कांग्रेस को वोट कर रहे हैं, ये मोदी को वोट कर रहे हैं, नेक टू नेक फाइट है, दोनों ही बुजुर्ग आदमी हैं। अभी ये देखना है कि चित्रदुर्ग में जीतता कौन है, ये हम बताएंगे आपको इलेक्शन के रिजल्ट के दिन। थैंक यू। तो अभी जैसे जैसे चुनाव की बात होने लगी और सारे लोग जुड़ने लगे, अभी इसके पहले सूरज की गर्मी बढ़ती, चुनाव की गर्मी बढ़ने लगी। कौन सा पार्टी को सर इधर वोट कर रहे हैं? बीजेपी क्यों? बीजेपी मोदी येदुरप्पा के बेटे के लिए या फिर मोदी के लिए? मोदी के लिए, मोदी के नाम पे वोट होता है। ये लो, अभी एक आदमी बोल रहे थे यहाँ पे महंगाई बढ़ गया ना, ಕಾಸ್ಟ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಸಿಲಿಂಡರ್ ಕಾಸ್ಟ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಇರ್ತವೆ, ಅಲ್ಲೇ ರೇಟ್ ಆಗಿರ್ತವೆ, ಇಲ್ಲಿ ರೇಟ್ ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ, ಅದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಇದು ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆ ಟ್ರಬಲ್ ಆಗಿರ್ತದೆ, ಆಗಿರ್ತದೆ ಅಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟರೆ ಏನಿಲ್ಲ, ಅದರಲ್ಲಿ ಏನಿಲ್ಲ ತೊಂದರೆ ಏನಿಲ್ಲ। इनके कहने का मतलब है कि रेट समय के साथ बढ़ता ही जाता है, वो बढ़ता जाता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, मोदी को वोट करेंगे हार्ड कोर मोदी। अच्छा ये बताइए राहुल गांधी कैसा लगता है? राहुल गांधी ये ಕೆಲಸ ಮಾಡಲ್ಲ ಅವರೇ ನೋಡ್ತತಿ, ಏನು ಕೆಲಸ ಮಾಡಲ್ಲ ಏನು ಅಂತವೇನಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ। राहुल गांधी का चांस इल्ला। हमारे साथ एक और सर है, सर बात करेंगे? नहीं ಅಂತವೇ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾವು ಚಿತ್ ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಕರ್ಣ ಹೇಳಿ ಸರ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೇಳಿ ಅದ್ರಗೆ ತಪ್ಪಿಲ್ಲ ನಾವು ಮೋದಿನೇ ಕೊರ ಬಿಜೆಪಿನೆ ಮೋದಿ ಬಿಜೆಪಿ तो आप देख सकते हैं सरकार के प्रति ह्यूज एंटी इनकंबेंसी, भले हो सरकार राज्य सरकार के प्रति एंटी इनकंबेंसी, लेकिन मोदी सरकार बेस्ट बेस्ट मोदी सरकार बेस्ट।